कई बार पेशेंट हमारे पास कंप्लेंट लेकर आते हैं कि उनके कानों में से कुछ आवाजें आ रही हैं जिसे हम टिनिटस भी कहते हैं। तो कान के पर्दे में प्रेशर पड़ने की वजह से या दबाव पड़ने की वजह से कान में अलग अलग तरीके की आवाजें आती हैं, जहां पर हम दो होम्योपैथी मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। तो जब भी कभी बहुत ज्यादा जब आप कुछ चबा रहे हैं, च्युई कर रहे हैं और आपके कानों में शोर हो, आपको चबाने की बहुत ज्यादा साउंड आए, तो वैसी कंडीशन में आप एक होम्योपैथी मेडिसिन को ले सकते हैं। वो है काली सल्फोरिकम। इसे आपको 6 पावर में लेनी है। 2 या 4 टेबलेट जो है दिन में 3 से 4 बार लेने से आपको फायदा होगा। इसे आप 30 पावर में भी ले सकते हैं, जिसके 2 बूंद डायरेक्ट टंग में आपको लेना है दिन में 3 बार। इसके अलावा कई तरीके की शोरों की आवाज आ रही है, कहीं पर भी आप कुछ भी सुन नहीं पा रहे हैं, कहीं पे भी जा रहे हैं, तो बहुत अलग अलग तरीके के साउंड जो है आपके कानों में अगर आ रहे हैं और बहुत ज्यादा डिस्टर्बिंग है, तो वैसी कंडीशन में आप ले सकते हैं कॉस्टिकम। कॉस्टिकम को आपको 30 पावर में लेना है। 2 बूंद डायरेक्ट टंग पे आपको दिन में 3 बार लेने से फायदा होता है। तो टिनिटस की कंडीशन में ये दोनों ही होम्योपैथी मेडिसिन जो है